हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं अल्पेश कुमार और आप देख रहे हैं हाईटेक हयान। दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बोया का M1 माइक्रोफोन। बोया का M1 मैं पहले से भी यूज कर रहा हूं, ये मैंने दूसरा ऑर्डर किया है तो सोचा इसका भी अनबॉक्सिंग आपको दिखा दूं। तो ये अभी जो वीडियो शूट हो रही है वो भी बोया का M1 ही माइक है। जो सैंपल आप देख सकते हो कैसा साउंड आ रहा है उसका। तो अमेज़ोन से मैंने ऑर्डर किया है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, इस वजह से मैंने दूसरा भी मंगवा लिया है। तो बॉक्स कुछ इस तरह का है, तो हम उसे ओपन कर देते हैं। तो बॉक्स में से दोस्तों आपको यूज़र मैनुअल मिल जाती है और एक वारंटी कार्ड है। यूज़र मैनुअल में कुछ डिटेल्स दी हुई है जो आप एक बार देख लीजिएगा। तो उसको रखते साइड में। और ये बोया का ब्रांडिंग है, एक कैरी पाउच है। पाउच की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, ये सिलिका जेल है। और ये अपना माइक्रोफोन, पाउच की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। उसके साथ एसेसरीज में आपको दोस्तों एक बैटरी मिल जाती है, एक पिन मिल जाती है जो आपको एम्पलीफायर में लगा के चलाने के लिए, एक क्लिप होल्डर पिन मिल जाती है। और ये है मेन माइक्रोफोन। 20 फीट तक की वायर आती है इसमें, काफ़ी लंबी वायर होती है। और ये उसका माइक है, तो उस पर हम माइक को तैयार कर देते हैं स्पंज पंच लगा के। तो ये हमारा माइक तैयार हो गया है। ऐसे आप शर्ट टी शर्ट पे आप हैंग कर सकते हो। और ये एम्पलीफायर में आपको लगाने के लिए इस तरह से सेट करके ये पिन लगानी होती है। और यहाँ से यहाँ खोल के आपको बैटरी डालनी होगी। बैटरी का यूज लैपटॉप, कंप्यूटर, स्मार्टफोन के सिवा जो भी डिवाइस कनेक्ट करने हो तो आपको ये बैटरी का उपयोग करना होगा। तो दोस्तों बैटरी लगा के इसको आपको यूँ फिट करना होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर कैमरा लिखा है और नीचे ऑफ और स्मार्टफोन लिखा हुआ है। तो आपको स्मार्टफोन में चलाना है तो ऑफ पे रखना पड़ेगा, और कैमरा, लैपटॉप, पीसी किसी में भी चलाना है तो आपको ऑन करना रहेगा। तो ये था दोस्तों बोया का बाय M1। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए नए अपडेट्स, नए वीडियो के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।